हमने ये कंप्रेसर वाटर कूलर का जल गया था। ब्लू स्टार का वाटर कूलर है, ये ब्लू स्टार का वाटर कूलर है। ये एम्पियर देखो इसका, और ये हमने न्यू कंप्रेसर इंस्टॉल किया है। ये देखो ये हमारा मीटर है, और ये में ब्लू स्टार की गैस है। ये देखो हमने गैस चार्ज कर रहे हैं, ये रनिंग प्रेशर डाल रहे हैं हम, ये रनिंग प्रेशर जा रहा है। और ये पुराने वाला कंप्रेसर है, ये पुराने वाला कंप्रेसर है।